रुको, रात में खर्राटे मारते हो जिससे वो परेशान है तो सुनो, मैं हूँ दालचीनी, मुझे इस खोलते पानी में डालो, मैं तेरे ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करूंगी। मुझे भी इसमें घिस डाल, मैं हूँ अदरक, मैं तेरे गले के कफ को सुखा दूंगा ताकि तू नाक से नगाड़े ना बजा पाए, समझा? और मैं हूँ इलायची, मुझे भी कूट के इसमें मिला दो, मैं तेरे भारी खाने को पचाऊंगी और गले के भारीपन को दूर करूंगी। लो भिड़ू, बन गई तुम्हारी स्पेशल टी। अब इसे छान लो और सोने से पहले पी लो। अगर तुम्हारा दहाड़ना बंद न हो तो बोलना। और हाँ भिड़ू, अगर तुझे जानना है खर्राटे आने का पूरा सच तो वीडियो लाइक करके फॉलो कर और कमेंट में लिख दहाड़, में पूरा जानकारी डीएम में भेज दूंगा रे।